जुड़ जुड़ कर चिड़िया अपना घर बनाती है। धूप, हवा और बारिश से वो अपना परिवार बचाती है। इस कोरोना पैंडेमिक ने हम सबको घर में कैद कर रखा है, पर जो आज़ाद है वो है पंछी, परिंदे, स्ट्री एनिमल्स। उनकी केयर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सबकी बनती है। तो उनके लिए छत की मुंडेर पर एक बोल में सीरियल्स जो भी अवेलेबल हो, चावल, दाल, सतनाजा, बाजरा, वो हमें ज़रूर रखना चाहिए। एंड एज समर सीजन इज गोइंग ऑन, वी शुड ऑल्सो कीप अ बोल ऑफ वाटर सो दैट दे कैन हैव इट। And we should inculcate these habits in our children since beginning so that they should also become responsible. करके देखिए, आपको भी अच्छा लगेगा। Thank you. Thank you.